ਸਾਡੇ ਪਾਸੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਾ ਪਤਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕੇਸ ਚਲੇ ਨਾ ਅਦਾਲਤ ਵਿੱਚ ਜਾਵੇ ਜਦ ਪੁੱਛਦਾ ਬੀਬੀ ਨੂੰ 14 ਬੱਚੇ ਪੈਦਾ ਕਰਕੇ ਆਈਏ ਬੀਬੀ ਤੈਨੂੰ ਹੱਕ ਮਾਰ ਲੱਭਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਉਹ ਆਖਦੀ ਹੈ ਜੀ ਹੱਕ ਮਾਰ ਦਾ ਤੇ ਵਜੂਦ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਐਵੇਂ ਬੱਚੇ ਪੈਦਾ ਕੀਤੇ ਗਏ ਸਾਡੇ ਪਾਸੇ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ ਹੱਕ ਮਾਰ ਦਾ ਲਹਿੰਗਾ 1 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦਾ ਹੈ ਨੀ ਬਿਊਟੀ ਪਾਰਲਰ 20-25 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਏ ਸ਼ਾਦੀ ਹਾਲ ਮੁੱਕ ਹੋ ਗਿਆ ਨੀ ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦਾ ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦਾ ਖਾਣਾ ਕੰਜਰ ਕੰਜਰੀਆਂ ਆਈ ਨਾਚ ਗਾ ਕੇ ਚਲੇ ਗਏ ਲੇਕਿਨ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਹੱਕ ਮਾਰ ਦੇਣਾ ਹੋਵੇ ਅਸਾਂ ਰੋਜ਼ ਨਿਕਾਹ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਮੋਲੇ ਸਾਹਿਬ 5 ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਏ ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੱਕ ਮਾਰ ਨਹੀਂ ਲਿਖਣਾ ਹੈ ਹੱਕ ਮਾਰ ਦਾ ਵੇਲਾ ਆਵੇ ਤਾਂ ਉਸ ਵਜੇ ਦਲੀਲ ਬਣ ਜਾਂਦੇ ਮੁਸਲਮਾਨੋ ਇਹ ਸਿਰਫ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਦੀ ਸ਼ਰੀਅਤ ਵਿੱਚ ਹੱਕ ਮਾਰ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਨਾਬ ਆਦਮ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਕੋ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਪੈਦਾ ਫਰਮਾਇਆ ਬਗੈਰ ਮਾਂ ਬਾਪ ਕੇ ਪੈਦਾ ਫਰਮਾਇਆ ਆਦਮ ਦੀ ਪਸਲੀ ਸੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਜਨਾਬ ਹਵਾ ਕੋ ਪੈਦਾ ਫਰਮਾਇਆ जन्नत का बसेरा है जनाबे आदम अलैहिस्सलाम ने जनाबे हव्वा को देखा अर्ज कर दिया मेरे अल्लाह ये क्या चीज है इरशाद खुदा ने हुआ ये औरत आपके लिए पैदा की गई है मेरे अल्लाह मेरे लिए पैदा की गई है इसे लम्स कर लो छू लो पकड़ के देख लो हाथ लगा के देख लो औरत होती कैसी है इरशाद खुदा ने हुआ आदम बेशक आपके लिए पैदा की गई है पकड़ने की इजाजत नहीं देखने की इजाजत नहीं लम्स करने की इजाजत नहीं मेरे अल्लाह क्यों नहीं फरमाया के आदम आज इंसानियत की इब्तिदा हो रही है बशरियत की इब्तिदा हो रही है आदमियत की इब्तिदा हो रही है आप अबुल बशर हो ये उम्मुल बशर है आप पूरी कायनात इंसानियत के अब्बा हो ये पूरी कायनात इंसानियत की अम्मा है इंसानों के लिए एक उसूल है मैं अल्लाह की तरफ से उसूल है उसूल ये है पहले इनका हक महक अदा करो फिर हाथ लगाने की इजाजत होगी नौजवान ने एक औरत को देखा वो सादा बुरका होता ना पता ही नहीं लगता टोपी वाला बुरका हो तो रिवाज नहीं दिया ਦਿਆਤਾਂ ਚ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮਾਈਆਂ ਬੀਬੀਆਂ ਪਾਉਂਦੇ ਉਹਦੇ ਚ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਮਾਈ ਬੁੱਢੀ ਹੈ ਜਾਂ ਜਵਾਨ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਉਸ ਮਾਈ ਨੇ ਵਿਚਾਰੇ ਨੇ ਬੁਰਕਾ ਪਾਇਆ ਤੇ ਜਵਾਨ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹ ਸੋਚਣ ਲੱਗਾ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿਵੇਂ ਤਾਲੁਕ ਕਾਇਮ ਕਰਾਂ ਉਹਨੂੰ ਕਦੀ ਮਿਠਾਈ ਲਿਆ ਕੇ ਦੇਵੇ ਕਦੀ ਬਰਫੀ ਦੇਵੇ ਕਦੀ ਰਸਗੁੱਲੇ ਦੇ ਮਾਈ ਨੂੰ ਖਾਂਦੀ ਰਹੀ ਉਹਨੇ ਆ ਕੇ ਇਸ ਮਾਈ ਦੀ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਾਂ ਕਿਵੇਂ ਜ਼ਿਆਰਤ ਹੋਏਗੀ ਇਸ ਮਾਈ ਦੀ ਵੇਖਾਂ ਤੇ ਸਹੀ ਹੈ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਰੋਡ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਿਆ ਕਰੋ ਮੁੰਡੇ ਖੁੱਲੇ ਖਲੋਤੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਬੰਦੇ ਵੀ ਖਲੋਤੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਹੈ ਰੋਟੀ ਖਾਧੀ ਦੇ ਬਾਅਦ ਖਲੋਗੇ ਮਕਸਦ ਕੀ ਹੈ ਆਉਣ ਜਾਣ ਵਾਲੀ ਮਾਈਆਂ ਬੀਬੀਆਂ ਨੂੰ ਵੇਖੀ ਬੰਦਾ ਇਹ ਅੱਖ ਦਾ ਗੁਨਾਹ ਹੈ ਅੱਖ ਦਾ ਜ਼ਿਨਾ ਹੈ ਆਂਖ ਵੀ ਜ਼ਿਨਾ ਕਰਦੀ ਹੈ ਹੱਥ ਵੀ ਜ਼ਿਨਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕੰਨ ਵੀ ਜ਼ਿਨਾ ਕਰਦਾ ਹੈ ਕਲ ਕਿਆਮਤ ਦਾ ਦਿਨ ਹੋਗਾ ਲੋਕ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਬਾਗਾ ਮੇਂ ਅਰਜ਼ ਕਰੇਗੇ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾਹ ਹਮਨੇ ਗੁਨਾਹ ਕੀਆ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ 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 ਉੱਥੇ ਮੁੱਕਰ ਜਾਣਗੇ ਅਸਾਂ ਗੁਨਾਹ ਕਦੇ ਕੀਤਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾਹ ਅਸਾਂ ਗੁਨਾਹ ਕਦੇ ਕੀਤਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੁਰੈਯਾ ਸੀਨੇ ਅੰਦਰ ਜਮਾ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖ ਲੈਣਾ ਅੱਲਾਹ ਪਾਕ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਆ ਗੁਨਾਹ ਕਰੋ ਕੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਮੋਹਰ ਲਗਾ ਦੇਗੇ ਅਲ ਯੌਮ ਨਖਤਮ ਵਲਾ ਅਫਵਾਹਿਹਿਮ ਵਤਕਲਮੁਨਾ ਅਈਦੀਹਿਮ ਵਤਸ਼ਹਦੁ ਅਰਜੁਲੁਹੁਮ ਬਿਮਾ ਕਾਨੂ ਯਕਸਿਬੂਨ अल्लाह हमसे मस्जिद की तरफ चल के नहीं गया सैनमे की तरफ गया बदमाशी की तरफ गया बेहदिया ਤੇ ਹੁਣ ਤੇ ਕੋਈ ਆਕੜ ਸੁਣਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ ਮੋਬਾਈਲ ਜੋ ਆ ਗਿਆ ਸਾਡੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਿਹਦੇ ਚ ਰਿਕਾਰਡ ਹੋ ਸਕਦੀਆਂ ਤੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਰਿਕਾਰਡ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਹੈ ਹਮਾਰੀ ਰਿਕਾਰਡ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਕਲ ਕਿਆਮਤ ਦੇ ਦਿਨ ਮੁਕਰ ਜਾਣਗੇ ਕਹਿੰਦੀ ਆਖਣਗੇ ਅਸਾਂ ਗੁਨਾਹ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਫਰਮਾਏਗੇ ਦੇਖ ਲੈ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇਖ ਇਹ ਤੂੰ ਕਿਆ ਕੀਆ ਹੈ ਕਿਆ ਤੂੰ ਕਾਲੇ ਕਰ ਟੂਟ ਕਰ ਕੀਆ ਹੈ
जनाबे आदम अलैहिस्सलाम ने अर्ज कर दिया मेरे अल्लाह जन्नत का बसेरा है, सुरखियां उनके महल्लात मौजूद है, सब्जियां उनके महल्लात मौजूद है, हूरों के बाग मौजूद है, शराब तौबा किनारे मौजूद है, दूध किनारे मौजूद है, और परवरदिगार आलम कौन सी शय पेश करो ताकि जनाबे हव्वा का हक महक अदा हो जाए। फरमाया के आदम आज इन तमाम की तमाम चीजों की जरूरत नहीं, महल्लात की जरूरत नहीं, मकानात की जरूरत नहीं, बागात की जरूरत नहीं, शराबन तौरा की नहरों की जरूरत नहीं, आदम जरूरत इस बात की है, आदमियत की इब्तिदा हो रही है, बशरियत की इब्तिदा हो रही है, इंसानियत की इब्तिदा हो रही है, यहाँ पे खड़े होके मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की दात के अंदर में दरूद पाक पढ़ दो, तुम्हारा हक महक अदा हो जाएगा। मालूम हुआ मदनी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पे दरूद पाक पढ़ना, माशाअल्लाह उसे बड़ा दरूद पाक पढ़या सुनया मुबारक हो, अल्लाह ने नेक महफिल अता फरमाई है, मस्जिद में आए हो, अल्लाह के घर में आए हो। मालूम हुआ अल्लाह मदनी मदीने वाली सरकार खातमुन नबियीन शाफी माशर साकी कौसर जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पे दरूद पाक पढ़ना, दुनिया की सोना चांदी हीरे जवाहरात कोठी बंगला जमीन जायदाद इसकी मिसाल तो अल्लाह की बारगाह में एक मच्छर के फर्क के बराबर भी नहीं। मालूम हुआ कि हुजूर अलैहिस्सलाम की ज़ाते अक़दस पे दरूद पाक पढ़ना जन्नत के महल्लात जन्नत के बागात जन्नत के मकानात जन्नत के मकामात से भी ज्यादा कीमती, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पे दरूद पाक पढ़ना। امير المؤمنين خليفة المسلمين قاتل المشركين والصديقين والمنافقين سيدنا عمر فاروق رضي الله تعالى عنه کا دور تھا دور خلافت کا آپ کے زمانے میں مرد بھی بچے بھی خنس بھی عورتیں بھی مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آیا کرتی تھیں ایک جوان عورت بھی مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آتی تھی एक जवान उस पर फरेख्ता हुआ आशिक हुआ रोजाना उसे देखता था। एक दिन उसने मोहब्बत का इजहार किया, कहने लगा कि मैं तुझसे मोहब्बत करता हूं, बड़ी दिल में मोहब्बत है, मुझसे निकाह कर ले शादी कर ले। उमाई बीबी जवान औरत आखन लगी कि मैंने इनकार कोई नहीं, मैं तेरे नाल निकाह करने वास्ते तैयार हूं, लेकिन मेरी शर्त इक्को ही है, 40 दिन सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु की इक्तदा में नमाज पढ़ ले, जब 40 दिन तेरे मुकम्मल हो जाएंगे मैं यहीं खड़े होकर तेरा इंतजार करूंगी, मैं निकाह के लिए तैयार हूं। उस जवान ने 40 दिन मुकम्मल कर लिए, वो नौजवान औरत दरवाजे पे खड़ी है, कहने लगी अरे जवान तूने अपनी शर्त पूरी कर दी, आ जा मैं तुझसे निकाह करने के लिए तैयार हूं, मैं तुझसे शादी करने के लिए तैयार हूं। वो कहने लगा कड़ा निकाह कड़ी शादी, और जेड़ा बंदा 40 दिहाड़े उम्र के पीछे नमाज पढ़े मुराद नबी दामाद अली दी कुरान की तिलावत सुने, उमर ने हुन मेरी मोहब्बत अल्लाह नाल ला छोड़ी है, हुन मैं तेरे नाल निकाह करने वास्ते तैयार कर। امیر المومنین خلیفۃ المسلمین سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بندہ سامنے آیا شراب پی کے اس نے بوتل اپنے ہاتھ میں اٹھائی ہوئی ہے شراب کی، عمر وہ ہے حضور نے فرمایا جس گلی سے میرا عمر گزر جائے اس گلی سے شیطان نہیں گزرتا۔ وہ بندے نے ویکھیا نا کہ عمر سامنے آندا پیا ہے، आखन लगे अज ते उमर दुर्रे मार मार के मेरा चमड़ा उतार देंगे। ते उनु बोतल नु छुपा के कपड़े छुपा के अपनी लोई विच चादर छुपा के आखन लगे मेरे अल्लाह आज उमर के दुर्रों से बचा दे, मैं पक्का वादा करता हूं आइंदा कभी शराब को हाथ ही नहीं लगाऊंगा, कभी शराब के नजदीक नहीं जाऊंगा। उमर फारूक करीब आ गए, पूछा जवान क्या है?
सोच के आखिर लग रही किसी बोतल जो दूध दे इसमें दूध है। उन्होंने फरमाया अच्छा इसमें दूध है तो इन्हें फिर तू कपड़े च लपेटा क्यों है, वो कपड़े में लपेटा क्यों है। आखिर लग रही गर्म बड़ा है, गर्म है इसलिए मैंने इसको लपेटा फैलाया। आपने फरमाया खोल के दिखा, अब अल्लाह से दुआ कर रहा है मेरे अल्लाह तू मालिक है खालिक है राजिक है तेरे लिए कोई मुश्किल नहीं मेरे अल्लाह मैं तौबा करता हूँ हर गुनाह से पक्की सच्ची तौबा करता हूँ। परवरदिगारे आलम आज उमर के डंडों से बचा ले उमर के दुर्रों से बचा ले, मैं वादा करता हूँ कभी शराब को हाथ नहीं लगाऊंगा मेरे अल्लाह इस शराब को दूध बना दे। उमर ने फरमाया कि कपड़ा हटा बाकी देखा तो उस बोतल में दूध मौजूद था। शराब को दूध बना दिया जब तूने तौबा की, अगली बात का तुझे पता नहीं, जब तूने तौबा की अपने गुनाहों में शर्मिंदा हुआ अल्लाह की बारगाह में रुजू किया पक्की सच्ची तौबा की और वो अल्लाह जिसने शराब को दूध बना दिया उस अल्लाह ने तेरे सारे गुनाहों को नेकियों में तब्दील कर दिया। इमाम लंबिया महबूबे किबरिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के प्यारे सहाबी हैं हजरत जुलैबी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इमाम अल-अंबिया के दरबार में मौजूद है। इस सहाबी की कितनी बड़ी शान है, कितनी बड़ी अजमत है, कितनी बड़ी बुलंदी है, कितना बड़ा मकाम है। इमाम अल-अंबिया को वुज़ू कराने के लिए बर्तन उठा के लाता है, पानी इस्तेमाल कराता है, मेरे आका को वुज़ू कराया करता है, मेरे आका की खिदमत किया करता है। इमाम अल-अंबिया की ज़ात अक़दस की एक दिन निगाह पड़ गई, फरमाया जुलैबी क्या बात है, एक बार तो बतला तेरा निकाह हुआ कि नहीं, तेरी शादी हुई कि नहीं, तेरा ब्याह हुआ कि नहीं। अर्ज करने लगा मेरे आका मैं गरीब हूँ, मैं नादार हूँ, मैं मुफलिस हूँ, मेरे माँ बाप कोई नहीं, मेरी बिरादरी कोई नहीं, मेरा खानदान कोई नहीं, मेरा हाई कोई नहीं, मैं सोना भी कोई नहीं, मेरा रंग भी काला है, मेरे नैन नक्श भी अच्छे कोई नहीं, मुझे रिश्ता भी कोई नहीं देता। मेरा कोई नहीं तेरा वारिस मोहम्मद रसूलुल्लाह है, तो मैं तेरी शादी करूंगा, मैं तेरा निकाह करूंगा। हुजूर ने फरमाया चल सारे काम काज छोड़ दे, तेरी नजर में कोई रिश्ता है। कहने लगा मेरे आका मेरे चाचा की बेटी मौजूद है, लेकिन वो बहुत हसीन है, बड़ी खूबसूरत है, उस रोज जवान की मालिक है। मेरी अम्मी 3 मरतबा जा चुकी है, लेकिन वो रिश्ता देने के लिए तैयार नहीं। वो कहते हैं हमारी बेटी बड़ी हसीन बड़ी खूबसूरत है, तेरा बेटा बसूरत है, जोड़ी की बत्ती, हम तुझे रिश्ता देने के लिए तैयार नहीं। हुजूर ने फरमाया जा खुद चला जा, मुहम्मद रसूलुल्लाह का पैगाम पेश कर दे। इमाम अल-अंबिया ने तेरी बेटी का निकाह जुलैबी के लिए पैगाम निकाह भेजा है, इसे जल्दी कबूल कर ले। हजरत जुलैबी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं मैं अपने चाचा के घर गया, चाचा आखन लगे आज कितने आया है, कड़े पास आया है। उन्हें आख्या जी मैं तेरी बेटी का पैगाम निकाल लेके आया है। वो कहने भेजे आया है, फरमाया कि मोहम्मद रसूलुल्लाह के साथ फरमाया आकाए मदनी ने भेजा है, मदीने वाली सरकार ने भेजा है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ अक्दस ने साथ फरमाया। चाचा बहाने तलाश करने लगा, अभी जाओ मैं खुद मदीने वाले के दरबार में आऊंगा, दरबार रिसालत में आऊंगा, मैं हुजूर से खुद गुफ्तगू करूंगा। आज लोग आइडियल के चक्कर में होते हैं, आज लोग पसंद के चक्कर में होते हैं, और जिसे तेरा अब्बा पसंद करे अम्मा पसंद करे उससे बड़ी क्या बात हो सकती है। ओ भागने वालों घरों से बच्चियां भाग जाती हैं, बेटे भाग जाते हैं,
कोर्ट मैरिज कर लेते हैं। आओ इमाम अलंबिया की सहाबिया की बात सुनो। हजरत जुलैबी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाते हैं, मैं सारा माजरा देख रहा था, मैंने इमाम अलंबिया का पैगाम पेश कर दिया, पैगाम निकाह पेश कर दिया, आप मेरा चाचा बहाने तलाश करने लगा, लेकिन मेरे चाचा की बेटी अपनी अम्मी से कहने लगी, अम्मी इनकार नहीं करना, वजह क्या है? तू जानती है वो हसीन कोई नहीं, सोना कोई नहीं, मोटे मोटे नैन नक्श है, रंग का काला भी है, कद का छोटा भी है, गरीब भी है, नादार भी है, मुफलिस भी है। बेटी इमाम अलंबिया के फरमान सुनने के बाद अपनी अम्मी से कहने लगी, अम्मी मैं बड़ी खुशनसीब हूँ, किसी का पैगाम नहीं था, MLA लेके आएगा, MPA लेके आएगा, काउंसलर लेके आएगा, बड़ा सदर लेके आएगा, वजीर आजम लेके आएगा, मेरी सहेलियां बात करेंगी, मेरा निकाह फला लेकर आया था, मेरा पैगाम निकाह फला लेके आया था, मैं बड़ी खुददारी से कहूंगी मुझे मुबारकबाद दो, मेरा पैगाम निकाह मोहम्मदुर रसूलुल्लाह ने फरमाया था। हजरत जुलैबी रज़ियल्लाहु तआला का निकाह हो गया इस बीबी से, हसीन लड़की से मेरे आका ने निकाह फरमा दिया। क्यों? ये मेरे आका ने इरशाद फरमाया है, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस ने इरशाद फरमाया है। वो जड़ा निकाह अब्बा करे अम्मा करे, हम देखो ना कि आके मुतीन साहब का निकाह अपा सारी सलामी देना है, हैं केड़ा चंगा निकाह, बुजुर्ग भी आए ने, जवान भी आए ने, बच्चे भी आए ने, उलमा भी आए ने, ते जेड़े नऊज़ बिल्ला लड़कियां, अल्लाह सब ते बच्चों की हिफाजत फरमावे, सारे जवानों की जेड़े दौड़ जाते उन्होंने सलामी मिलती है, लानता ही मिलती है, बस अंग्रेज वाला निकाह तो फिर हो गया, बाकी और सलामी को तो रह गया ना जी, बुजुर्गों की सलामी दुआ है, बरात में दुआ कर दिए, वली में मेरे दुआ, हर मेले में दुआ होती है, वो तो फिर नसन आने भजन आने, माँ प्यो नाराज करने आए, सास ससुर नाराज करने आए, मामे नाराज करने आए, अपने रिश्तेदारों नाराज करने आए, वो सारे के सारे तो फिर महफूज रह जाते हैं, बरकत आंधी कोई नहीं, रहमत आंधी कोई नहीं। हुजूर अलैहिस्सलाम के जाके अक्दस ने एक तरह से जलेबी को बुलाया अपने दरबार में, जलेबी मैंने तेरा निकाह मोहम्मद रसूलुल्लाह ने जमाने की हसीन लड़की से तेरा निकाह फरमाया था, सुना तेरा क्या हाल है। अर्ज करने लगा, मेरे आका अल्लाह ने मुझे मालूम हाल कर दिया, बरकतें आ गई, रहमतें आ गई, अल्लाह ने मुझे इतना माल अता फरमाया, हुजूर के दरबार में जो अपनी बीवी को लेके आया सोने से लदी हुई है, हुजूर ने फरमाया अजलेबी और तो मुझे कोई तकलीफ नहीं। अर्ज करने लगा, मेरे आका मेरी बीवी बड़ी हसीना है, मैं बदसूरत हूँ, मेरा बिरादर निस्बती मेरा साला, जब भी हम अपने ससुराल में आते हैं वो अपनी बहन को ताने देता है, तू बड़ी हसीन है, तेरा शौहर बड़ा बदसूरत है। हुजूर ने फरमाया आज तो बात बेतकलीफ भी खत्म हो जाएगी, मेरे आका ने फरमाया सहाबी रसूल आगे हो जा, हाजिर हो गया, फरमाया और आगे हो जा, और करीब आ जा, और करीब आ जा, मेरे आका ने रहमत वाले हर ओदे चेहरे ते फेरे, फरमाया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सहाबा फरमांदे अल्लाह ने उस सहाबी रसूल को कहता हुसन अता फरमाया, वो अपनी बीवी तो भी ज्यादा हसीन हो गई। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर मोहम्मद मुस्तफा, अजमत मुस्तफा, शान सहाबा, शान अहले बैत, मौलाना मोहम्मद ताहिर हनीफ साहब मुल्तानी, माशाअल्लाह। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जात अक़दस ने जमाने जाहिलियत में लोग माँ को माँ नहीं समझते थे, बेटी को बेटी नहीं समझते थे, ख़वातीन पे और अज़ाद पे मेरे आका का कितना बड़ा एहसान है। हुजूर ने फरमाया अम्मा के कदमों में जन्नत है, अब्बा जन्नत का दरवाजा है, और जिस घर में बेटी कोई नहीं वो घर अल्लाह की रहमत से खाली है, जिस घर में भी कोई नहीं, बेटी कोई नहीं, बहन कोई नहीं, वो खातून कोई नहीं, हुजूर ने फरमाया जिस घर में बेटी कोई नहीं वो घर अल्लाह की रहमत से खाली है।
अंदर बारे सालत में मौजूद होते थे जब भी खातून जन्नत सैयदा फातिमा तुज़्ज़ारा मेरे आका अपनी बेटी का अपनी शहजादी का खातून जन्नत का बड़ा अदब फरमाते थे एहतराम फरमाते थे। सहाबा फरमाते हैं हमारी निगाह ने देखा इधर खातून जन्नत तशरीफ लाई मेरे आका खातून जन्नत का खड़े होके इस्तकबाल फरमाया करते थे। हुजूर ने फरमाया फातिमा तो बेजा तो मिन्नी औ कमा औल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फरमा के लोगो खातून जन्नत सैयदा फातिमा तो ज़हरा रजी अल्लाह तआला अला मोहम्मद रसूलुल्लाह के जिगर का टुकड़ा है। बेटियां नु जिगर का टुकड़ा आखना ये भी मेरे आका की सुन्नत है। बेटियां नाल मोहब्बत करना बेटियों के सर पे हाथ फेरना शफकत की निगाह और मेरे आका ने तो गैर मुस्लिमों की बेटियों का अदब फरमाया एहतराम फरमाया। इमाम अल-अंबिया महबूबे किबरिया जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के नाते अक्दस का पाक दरबार है। जंगी कैदी कामरा जज़ाती हुजूर के दरबार में आई बैठी है नंगे सर बैठी है मेरे आका की निगाह पड़ी फरमाया बिलाल जल्दी आ जा मोहम्मद रसूलुल्लाह की रहमत वाली चादर इस कामरा बेटी के सर पे डाल दे। सहाबा ने अर्ज कर दिया मेरे आका ये काफिर की बेटी है नजस है पलीद है नापाक है आपकी रहमत वाली चादर पाक है। हुजूर ने फरमाया बिलाल बेटी तो बेटी होती है चे जाए कि काफिर दी दी क्यों ना होती है तो दी ता दी होती है ना। फिर आज शादी शादियां ते मुसलमानों दे हां जिन्हां नूं रंडी दी कंजरी आख्या जांदा ए आके नचदियां ए भी तो किसी दी बेटियां ने। आज तुम किसी की बेटी को नचा रहे हो अल्लाह ना करे कल तुम्हारी बेटी को कोई नचाए तो तुम्हारे दिल पे क्या गुजरेगी। बदमाशी करने वालों बेहयाई करने वालों अल्लाह ने शान वाले नबी को उम्मती बनाया अजमतों वाले नबी को उम्मती बनाया लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसन फरमाया के इन्नक लाला खुलुकिन अज़ीम। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीका तैयबा ताहिरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से सहाबा सवाल कर रहे हैं मेरे आका मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस का अख़लाक बयान फरमा दीजिए। हमारी अम्मा ने फरमा दिया काना खुल्कुहुल कुरान इमामुल अंबिया का सोना अख़लाक तमाम का तमाम अल्लाह का कुरान बयान करता है। मेरे आका हिंदुओं के लिए बिरामत है गैर मुस्लिमों के लिए बिरामत है हर कौम के लिए हर मखलूक के लिए मेरे आका रहमत ही रहमत है। हुजूर अलैहिस्सलाम के नाते अक्दस ने टांग फरमा दिया।